देखिए, अगर आप फेसबुक लाइट एप्लीकेशन यूज़ करते हैं और इसमें आपको आवाज़ नहीं आ रही है, इसके अंदर हो सकता है आप वीडियो देख रहे हो तो आवाज़ नहीं आ रही है, कोई नोटिफिकेशन आ रहा है तो साउंड नहीं आ रहा है, या फिर आपको कोई भी तरीके की फेसबुक लाइट में आवाज़ नहीं आ रही है, तो इसे सही कैसे करें यहाँ पर मैं आपको बताऊँगा। वीडियो पूरी और बिल्कुल ध्यान से ज़रूर देखते रहिए। तो सबसे पहला तरीका, आप अपने वॉल्यूम बटन को एक बार प्रेस करें और यहाँ पर क्लिक करने के बाद नोटिफिकेशन को देख लें कि कहीं एकदम बंद तो नहीं है। ठीक है, आप इसे फुल रखें और मीडिया को भी देख लें कहीं ये बंद तो नहीं है, आप इसे फुल रखें। ठीक है, ये करने के बाद अब आपको क्या करना है, ध्यान से देखिए। तो सेकंड स्टेप में आपको अपनी फ़ोन की सेटिंग्स में जाना है। ठीक है, और नीचे की तरफ आएंगे, आपके हर फ़ोन में बैटरी का ऑप्शन होता है, बैटरी में जाएं और यहाँ पर आप पावर सेविंग मोड का ऑप्शन देख पाएंगे। तो यहाँ पर ये चेक कर लें कहीं ये ऑन तो नहीं है इस तरीके से। ठीक है, पावर सेविंग मोड ऑन होता है, इसकी वजह से कभी कभी रिस्ट्रिक्शन लग जाती है कुछ ऐप्स में और वहाँ पर साउंड नहीं आता है या फिर वो रन करना बंद कर देती है बैकग्राउंड में। ठीक है, तो ये ऑफ रखें। ठीक है, अब इसके बाद यहाँ पर अगर आपको अभी भी प्रॉब्लम आ रही है तो यहाँ पर आप एक चीज़ कर सकते हैं, अपनी फेसबुक लाइट की एप्लीकेशन को अनस्टॉल कर दें और प्ले स्टोर में जाकर वापस से इंस्टॉल कर लें। ठीक है, ये सब कर लिया, अभी भी आपको प्रॉब्लम आ रही है तो यहाँ पर ये तरीका आप अपनाएं। ठीक है, फ़ोन की सेटिंग्स में जाएं, यहाँ सर्च करें ऑटो लॉन्च, ऑटो लॉन्च सर्च करें इस तरीके से ये, और यहाँ पर आपको ऑटो लॉन्च दिख जाएगा, इस पर क्लिक करें। यहाँ पर देखिए, जैसा मैंने फेसबुक लाइट ऑन करके रखा है इसी तरीके से आप भी इसे यहाँ पर ऑन कर लें, नीचे ढूंढ लें, अगर यहाँ नहीं मिलता है तो इस तरीके से ऑन होना चाहिए। बेसिकली कभी कभी आप इसे बंद कर देते हैं या फिर ऑटोमेटिक बंद रहता है तो बैकग्राउंड में ये एप्लीकेशन रन नहीं करती है, हमें किसी मैसेज के नोटिफिकेशन या फिर कोई भी दूसरे नोटिफिकेशन की साउंड इसकी वजह से ही नहीं सुनाई देती है। तो आपको ये सब चेक कर लेना है। अब आपने हर चीज़ कर ली है बट प्रॉब्लम अभी भी आ रही है तो यहाँ पर ये आखिरी तरीका ट्राई करें। देखिए, हो सकता है आपके फ़ोन में कुछ परमिशन से साउंड रिलेटेड सेटिंग्स में प्रॉब्लम आई हो। तो अब आपको क्या करना है, सर्च के ऑप्शन पे जाना है, यहाँ सर्च करना है रीसेट। डरिए मत, कोई भी डेटा आपका डिलीट नहीं करा रहा हूँ मैं। रीसेट लिखने के बाद आपको यहाँ पर रीसेट ऑल सेटिंग्स का ऑप्शन दिखाई देगा, इस पर क्लिक करें एंड यहाँ पर रीसेट ऑल सेटिंग्स पे क्लिक करें और पासवर्ड डाल दें अपना। तो आपको रीसेट ऑल सेटिंग्स करने का ऑप्शन यहाँ पर मिल जाएगा, इस पर क्लिक करके आप अपने फ़ोन की सेटिंग्स रीसेट कर ले। जिससे होगा क्या कि आपकी जो भी गलत सेटिंग्स होगी फ़ोन की साउंड से रिलेटेड या फिर कोई भी, वो डिफ़ॉल्ट में आ जाएगी। इससे आपका कोई भी डेटा डिलीट नहीं होगा, आप बेफिक्र रहें। वीडियो पसंद आई हो तो टेक्सोर को सब्सक्राइब ज़रूर कर दें।